अगर आप सालों तक एसी की सर्विस नहीं कराते हैं तो आगे चलकर बड़ा नुकसान हो सकता है। एसी की सर्विस कम से कम साल में 2 बार जरूर करानी चाहिए। पहली बार गर्मी शुरू होने से पहले, दूसरी बार गर्मी खत्म होने के बाद। सर्विस में फिल्टर क्लीनिंग, ऑयल क्लीनिंग और गैस प्रेशर चेक किया जाता है। इससे एसी की कूलिंग बढ़ती है और मशीन की लाइफ भी बढ़ती है। फॉलो जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।